Welcome to Extra Cool Stuff. सब्सक्राइब एंड बेल आइकन दबाना ना भूलें। नमस्कार दोस्तों, मैं पवन कुमार आपका स्वागत करता हूं। आज हम नटराज आटा चक्की के वैक्यूम पंप मॉडल के बारे में रिव्यू करने जा रहे हैं। मैंने पहले भी एक नटराज आटा चक्की का रिव्यू किया हुआ है। ये सेम वैसे आप जैसे देख पा रहे हैं, बस इसमें एक वैक्यूम पंप दिया गया है जो कि हमें क्लीनिंग के लिए सहायता करेगा। आज हम इसका रिव्यू कर रहे हैं, इसमें क्या नई चीज़ इंप्रूव की गई है। ये इसके टॉप साइड है, सेम वैसे ही है। पिछले वाले में आपने देखा होगा वो सर्कुलर शेप में थे और ये थोड़ा स्क्वेयर शेप में इन्होंने बना दिया हुआ है, जिससे कि इसकी स्टोरेज कैपेसिटी बढ़ गई है। यहाँ पर आप जैसे देख पा रहे हैं कौन से टाइप की कौन सी जाली लगानी चाहिए। जैसे पिछले मॉडल में देखा सेम वैसे ही इन्होंने यहाँ पे दिया हुआ है। जालियाँ आपने वो देख ली है जैसे कि ये यहाँ पे दे रखी है। और हाँ, आपके पास इसमें कंट्रोल्स थोड़े बढ़ गए हैं, क्योंकि जैसे वैक्यूम पंप को ऑन करना, डोर अगर आपकी खुली है कि नहीं खुली उसके भी इसमें दे रखे हैं। आपने कनक पीसनी है या बाजरा पीसना उसके अलग से बटन दे रखे हैं। वैक्यूम पंप के ऑन ऑफ का बटन जैसे मैंने आपको बताया दिया वो स्टार्ट का वहाँ पे आपने दे रखा है। अब हम इसमें आगे इसका गेट ओपन करके देखते हैं। ये आप जैसे देख पा रहे हैं, इस वैक्यूम मॉडल को इन्होंने नाम प्रिज्मा क्रिस्टल दिया हुआ है, यहाँ पे लिखा हुआ है। ये इसकी फ्रंट साइड है। इसमें आप देख पा रहे हैं इन्होंने काफ़ी इंप्रूव किया हुआ है। पिछले वाले में आपने देखा होगा जो चैम्बर की डोर थी वो बिल्कुल डायरेक्ट स्टील की हमें दिख रही थी, तो इस पे इन्होंने ये प्लास्टिक जैसा कुछ लगाया हुआ है। हम इसे ओपन करके देखते हैं। ये हमने जैसे ओपन किया आप देख पा रहे हैं, जैसे उसमें 4 ब्लेड लगे हुए थे सेम इसमें 4 ब्लेड हैं। वहाँ पे वो नीचे एक जाली लगी हुई है। मैं आज आपको ऑपरेट तो करके नहीं दिखा पाऊंगा, पर ये सेम वैसे ही अगर आपने ऑपरेशन देखना तो वो मेरे पहले वाली वीडियो आप चेक कर सकते हैं। ये जाली सेम वैसे ही है जैसे उसमें लगती थी, यहाँ पे लगती है। 4 ब्लेड, इसकी वो सेम वारंटी इन्होंने लाइफ टाइम दी हुई है। कभी भी कुछ गड़बड़ हो जाए ये चेंज हो जाएगा। ये आप जैसे इसमें मैंने बताया था, ये प्लास्टिक आगे उस गेट की तरफ लगाया हुआ है। इससे फिनिशिंग बहुत बढ़िया लग रही है और एक रिच लुक आ रही है इसमें। एक बढ़िया चीज़ इन्होंने इम्प्रूव किया है इस बारे में। अब मैं इसे लॉक कर देता हूँ और ये अब मैं आपको इसके नीचे वाली तरफ जहाँ पे हमारा आटा पीस के निकलता है कलेक्ट हो जाता है, ये वो सेम वैसे ही चैम्बर, इसमें कोई वैसा इम्प्रूव नहीं किया, सेम वो ही है। क्वांटिटी भी उतनी ही स्टोर करता है जितना उसमें पिछले वाले में थी, आप देख पा रहे हैं। अब मैं इसे लॉक कर देता हूँ। ये एक चीज़ नहीं यहाँ पे बताना चाहूँगा, एक इन्होंने लाइट प्रोवाइड किया। अगर मान लो जैसे कहीं अंधेरे की जगह हो तो हमें अच्छी तरीके से वहाँ पे रोशनी मिल जाए। ये डोर क्लोज होने पे ये यहाँ से लाइट ऑन ऑफ हो जाती है, आप जैसे कि देख पा रहे हैं इसमें। ये एक बढ़िया फीचर है, एक प्लस पॉइंट लगा मेरे को। और रही बात प्राइस की, तो प्राइस इसका उस वाले से 2-3 हज़ार रुपये ऊपर है। ये वैक्यूम की जो पाइप है जो इन्होंने साथ में दी है, ये वाला जो वैक्यूम पंप जिधर अंदर इसके इनबिल्ट ही लगा हुआ है, तो ये सक्शन हैंड होगा जहाँ से यह हवा खींचेगा। वो आप अंदर एक पुली टाइप देख सकते हैं जो एक तरह की पंखी है जो कि हवा खींचती है। अब मैं इस पाइप को यहाँ पे टाइट कर देता हूँ, जिससे हम इसका दूसरे एंड से हम सफाई कर सकते हैं। और ये जो हम सक्शन एंड से अगर हवा सक करी तो ये ब्लो एंड से हवा उसको आउट करेगा। तो जो भी जैसे हमने सक करके जो मटेरियल निकाला वो यहाँ पे इसमें कैप्चर हो जाएगा। और हम एक इसको इसे दूसरे तरीके से भी यूज़ करते हैं। जैसे हमने सक्शन एंड पे पाइप को लगाया है, हम ब्लो एंड पे लगा के एक ब्लोअर की तरह भी इसका इस्तेमाल करते हैं। जैसे मान लो कई जगह हम पाइप का एंड नहीं पहुँचा सकते, वहाँ हम इसको पहुँचा कर हम क्लीनिंग कर सकते हैं। अब मैं इसको आपको ऑन करके दिखा रहा हूँ। ये देखिए जैसे बटन ऑन के आवाज़ आनी चालू हो गई है, आवाज़ से आपको पता लग रहा होगा। अब इसमें हवा जैसे सक्शन एंड से जा रही है और ये ब्लोअर एंड पे इसमें हवा फ्लो हो रही है, तो आप ये देख सकते हो फ्लावट इसमें आ गई है। अब हम क्लीनिंग करके दिखाएंगे। पहले मैं आपको ये इसका एंड दिखाता हूँ। एंड पे आप जैसे देख लीजिए चारों तरफ इस पे ब्रश लगा हुआ और ये सेंटर पॉइंट से हवा अंदर की तरफ सक करता है। और जब ब्लोअर एंड पे लगा दिया तो ये यहीं से हवा आउट करेगा और हम इसको पॉइंट आउट करेंगे, ये वहीं से क्लीनिंग कर देगा। अब हम जैसे इसमें सक्शन करेगा, ये आप जैसे देख पा रहे हैं आटे के छोटे जैसे कण थे इसने उठा लिए हैं। आज का रिव्यू आपको कैसा लगा बिल्कुल बताइएगा। आपके कुछ सुझाव और आपको कुछ जानकारी चाहिए तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं।